अभी मैं बनाने जा रहा हूँ पेपर चीन चिकन। पेपर चीन चिकन बोला तो चाइनीज़ का एक फेमस आइटम है। पहले मैं तेल डालने जा रहा हूँ। यहाँ है हमारे पास में रेड येलो पेपर और पॉक चाई डाइस होने। मैं इसको अभी इधर डालने जा रहा हूँ। फिर मैं डालने जा रहा हूँ चिली पेस्ट, थोड़ा टमाटो सॉस, थोड़ा सोया सॉस, डालने के बाद में थोड़ा स्टोक डालना है। हमारे पास स्टोक वाटर यहाँ है। उसके बाद थोड़ा मैगी पाउडर, थोड़ा सा सॉल्ट, थोड़ा सा वाइट पेपर, थोड़ा सा शुगर, थोड़ा ब्लैक पेपर डालना है। यहाँ एक चाइनीज़ पाउडर है, चाइनीज़ स्पाइस पाउडर में बोलते हैं। उसके बाद में ये चिकन, पेपर चीन चिकन बोला तो चीज़ बोला तो चिकन है। ये चिकन को हम लोग ने रोस्ट करके रखा हुआ है, रोस्ट करके फ्राई करके रेडी करके रखा है। अभी मैं इसको इसमें मिलाने जा रहा हूँ। थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डालना है। ये है हमारे पास कॉर्नफ्लोर। हमारा पेपर चीन चिकन रेडी हो गया है। अभी मैं डालेगा इसमें थोड़ा स्प्रिंग अनियन बड़ा वाला, ये हमारा रीने कोचिंग का ब्लैक बेल्ट रेस्टोरेंट का पेपर चीन चिकन एक स्पेशल चिकन है। हम लोग ने अभी रेडी करके रखा है। ये गेस्ट को हम सर्विस करने के लिए चाह रहे हैं।